लोग झुंड बनाकर किसके पास बैठते हैं? जवाब से बाज लोग झुंड बनाकर अलाव के पास बैठते हैं। बाज लोग किसे आशीष देते हैं जवाब से बाज लोग आग को आशीष देते हैं त्रीज बाज लोग फावड़ा कैसे चलाते हैं झाबाव से बाज लोग फावड़ा में चलाते हैं

કોઈ પણ વિષય પર ક્લિક કરવાથી તેમના પાઠ જોવા મળશે પાઠ પર ક્લિક કરવાથી પાઠની સમજૂતી અભ્યાસ સોલ્યુશન સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન અને સ્વ અધ્યયન સોલ્યુશનો તમને અહીંથી મળી જશે તો વિડીયોને આગળ વધારતા ચોથું બાજ લોક કે ઉબડ ખાબડ પેરો પર ધરતી કી ગહરાઈઓ સે ક્યાં ઉમડાતે હે જવાબ આવશે બાજ લોક કે ઉબડ ખાબડ પેરો તક धरती की गहराइयों से पानी के सोते उमड़ आते हैं प्रश्न में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में दीजिए। जवाब कवित्री उन गरीब लाचार और कठोर परिश्रम करने वाले मजदूरों को बाज लोग कहती है जो अपने श्रम से दुष्कर कार्य पर दिखाते हैं पर समाज में उन्हें कोई महत्व नहीं दिया जाता बाज़ लोग किसको आशीष देते हैं बाज़ लोग अलाव में चलती में हुए और कड़कड़ाती ठंड उन्हें ऊर्जा देने वाले आशीष देते हैं त्रिजु, सारी बाजिया हारकर बाज लोग कैसे रहते हैं सारी बाजिया हार कर भी बाज लोग निश्चित और अलमस्त रहते हैं चौथो बाज लोग झुंड बनाकर कहाँ बैठते हैं? बो बाज लोग आग तापने के लिए झुंड बनाकर अलाव के चारों तरफ बैठते हैं प्रश्न चरण निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो दो वाक्यों में दीजिए पहले प्रस्तुत कविता में किस समाज का वर्णन किया गया था। तो जवाब आशे बड़ी बड़ी योजनाओं और निर्माण कार्यों को पूरा करने में गरीब लाचार, कड़े मेहनत करने वाले मजदूरों का प्रमुख योगदान होता है पर वे इससे श्रेय से वंचित रह जाते हैं। बाज लोग कविता में इस सर्वहारा मजदूर समाज का वर्णन किया गया है बीजू जहाँ भी बची है वहाँ जीती रहे से क्या तात्पर्य है जहाँ भी बची है वहाँ जीती रहे कविता की कड़ी कवित्री ने अग्नि को लक्ष्य करके कहा आग है आग ऊर्जा का प्रतीक है गरीब लाचार मजदूर आशावादी होते हैं। उन्हें राय में पर्वत के दर्शन होते हैं। इसलिए वे बुझती हुई आग के जीवित रंग में बची रही के कामना करते हैं मजदूरों का जीवन ही ऊर्जा का पर्याय है त्रिजु पानी के सोते कहाँ से निकलते हैं कैसे जवाब पानी के सोते धरती के अंदर बहुत गहराई में स्थिर होते हैं मजदूरों को फावड़े चलाकर अथक परिश्रम करने के पश्चात धरती की गहराई तक पहुंचना संभव होता है मजदूरों के प्रयास से धरती की गहराई से पानी के सोते निकलते हैं प्रश्न चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर पांच छो वाक्य में लिखिए पहले बाज लोग कहीं के नहीं होते यह कहने के पीछे कवित्री का आशय क्या है वीडियो ने पोज कर बीजू सारी बाजीया हार कर भी बाज लोग अलमस्त क्यों रहते हैं स्पष्ट कीजिए सारी बाजी या हार कर भी होते हैं अलमस्त बाजीगर थैंक यू